चलिए भाई दिखाते हैं इस बार का सरसों इस तरह पैदावार हुआ है। देखिए भरपूर दाना से भरा हुआ है सरसों और ये 1.5 एकड़ में लगा हुआ है सरसों। देखिए कितना सुंदर है सरसों दोस्तों। ये अपना घर का तेल बनाया हुआ खाया जाता है सरसों का तेल। देखिए इस तरह इस बार पैदावारी हुआ है और देखिए कितना बड़ा प्लॉट है दोस्तों। दिखाते हैं आप लोग को, चलिए और आगे दिखाते हैं दोस्तों। ये प्लॉट सरसों का देखिए कितना मस्त दानेदार सरसों।